एक गांव में राहुल नाम का एक छोटा लड़का रहता था। उसे जानवरों और पक्षियों से बहुत प्यार था। एक दिन वह अपने घर के आंगन में खेल रहा था। तभी उसने देखा कि एक कबूतर जमीन पर बैठा है और उड़ नहीं पा रहा। राहुल धीरे धीरे उसके पास गया। उसने देखा कि कबूतर घायल है। राहुल को उस पर बहुत दया आई। वह कबूतर को अपने हाथों में उठाकर घर ले गया। उसने उसे पानी पिलाया और थोड़े दाने दिए। राहुल ने सोचा कि कबूतर को रहने के लिए एक सुरक्षित जगह चाहिए। उसने लकड़ी, घास और मिट्टी की मदद से